रोम रोम भाइयों, सिस्टम पार देंगे। हेलो गाइस, तो ये है वर्लपूल का टॉप लोड वॉशिंग मशीन, जो कि हम चेक करेंगे इसमें क्या प्रॉब्लम है। चलिए देखते हैं। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। तो चेक करने से पहले मैंने कस्टमर से पूछा क्या प्रॉब्लम है। कस्टमर ने बोला इसमें से आवाज आता है। घर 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 घर। हाँ, तो ऐसी आवाज आती है मशीन से। तो आप लोग को ये लगता हो कि मशीन से आवाज नहीं आती है, मैं झूठ का ही वीडियो बनाता हूँ। तो ऐसा कुछ नहीं है, मैं सुनाता हूँ आपको रियल वॉइस। तो सुनो आप सबने रियल वॉइस कैसी होती है और डुप्लीकेट आवाज कैसी होती है। तो अब मुद्दे की बात करते हैं। मशीन में एक्चुअली प्रॉब्लम है कंट्रोल का। कंट्रोल प्रोग्राम प्रॉपर्ली फिनिश नहीं कर पा रहा है, इसीलिए बीच में जाके अटक के आवाज करने लगता है। आवाज लगभग सुबह से लेकर शाम तक होते रहता है। तो अगली वीडियो में हम दिखाएंगे इसका कंट्रोल कैसे चेंज किया जाता है। अगर आपके मशीन में कोई प्रॉब्लम है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। तब तक के लिए बाय बाय, मिलते हैं अगले वीडियो में।